नमस्कार दोस्तों, हमारे पास रत्नों की बहुत सारी वैरायटी मिल जाएगी। और मैं बोल रहा हूँ रत्नेश कुमार खत्री और खत्री जेम्स एंड सन्स G17 ग्रैंड प्लाजा में सारे हमारे पास स्टोन्स मिल जाते हैं और रुद्राक्ष भी मिलते हैं। और हमारे पास पुखराज, नीलम, पन्ना, मानिक, मूंगा, ऑनेक्स, हर तरह का रत्न मिलता है, हर वैरायटी का मिलता है। सारे नेचुरल और सर्टिफाइड मिलते हैं। मूंगा के भी बहुत सारे क्वालिटीज़ हमारे पास मिलते हैं। देसी मूंगा, आपको इटालियन मूंगा, जापानी मूंगा, हर तरह का स्टोन मिल जाएगा। आपको भी अगर कोई भी स्टोन लेना है तो बहुत रिजनेबल प्राइस में आपको बहुत अच्छा चीज़ मिलेगा। हमारे शॉप का एड्रेस आप देख रहे हैं, स्क्रीन पे चल रहा है। आप यहाँ पे आइए, आपको बहुत ज़्यादा अच्छा मिलेगा। और इसके साथ साथ मैं आपको सर्टिफाइड जो बिल होता है वो भी मैं दूंगा, और सर्टिफिकेट भी अच्छा स्टोन लेंगे तो उसमें भी मिलेगा। तो ठीक है दोस्तों, आप आइए।